हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एसपीडीएल टिप्स में। दोस्तों, क्या आप भी इंस्टाग्राम ऐप से इंस्टाग्राम रील्स वीडियो को गैलरी में सेव करते समय आपकी रील्स वीडियो में वॉइस म्यूजिक या फिर कोई भी साउंड सुनाई नहीं देता? दोस्तों, सेम प्रॉब्लम ये मुझे भी आ रही है और आपको भी आ रही होगी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इसका 100% सॉल्यूशन बताएंगे कि किस तरह से आप विद म्यूजिक के साथ इंस्टाग्राम रील्स को अपनी गैलरी में सेव कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप क्या तरीका अपना रहे होंगे जो पहले सभी करते थे और कुछ को पता नहीं, तो हम एक बार आपको दोहरा के बता देते हैं कि हम जब भी इस रील के सेक्शन पे क्लिक करते थे और हम कोई भी रील्स वीडियो को सेव करना चाहते थे, तो दोस्तों साइड में जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर 3rd नंबर का ऑप्शन, यहाँ पर जो शेयर का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करते थे और ऐड रील टू योर स्टोरी इसको कर देते थे। तो यहाँ पर दोस्तों इतना करने के बाद वो रील आपकी स्टोरी में ऐड हो जाती थी। तो उसके बाद हम थोड़ा इस रील्स वीडियो को जूम भी करते थे ताकि थोड़ा अच्छा दिखे, यानी फुल साइज़ में हमारी गैलरी में वो वीडियो सेव हो। तो इतना करने के बाद हम इस रील्स वीडियो को यहाँ से इस 3 डॉट के बटन पे क्लिक करके, इस सेव के आइकन पे क्लिक करके इस रील वीडियो को अपनी गैलरी में सेव कर लेते थे। तो दोस्तों आप भी यही कर रहे होंगे, लेकिन साउंड सुनाई नहीं दे रहा। लेकिन यहाँ पर मैंने कुछ वीडियो देखा और उसमें बताया जा रहा है कि आप इतना करने के बाद यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है, जैसे कि यहाँ पर एक स्पीकर का, ये स्पीकर अगर आपका यहाँ से बंद है और आप इसको यहाँ से ऑन करके फिर आप इस 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करके इस सेव के बटन पे क्लिक करके आप इस रील वीडियो को सेव करेंगे तो आपकी वीडियो में वॉइस आ जाएगी। दोस्तों, जब भी ये वॉइस नहीं सुनाई दे रहा, और सबसे बड़ी बात, आप कोई भी रील्स वीडियो को स्टोरी में ऐड करेंगे तो यहाँ पर आप पहले की तरह आपको वो रील्स वीडियो मतलब फुल साइज़ में, यानी फुल रील्स वीडियो भी देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ छोटी क्लिप ही देखने को मिलेगी। क्योंकि अब यहाँ पर आप जैसी कोई रील्स को अपनी स्टोरी में ऐड करेंगे तो वहाँ पर उस स्टोरी में आपको एक रील के जस्ट नीचे वॉच फुल रील का एक ऑप्शन मिलेगा, और जैसे ही कोई इस रील पे क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट उस रील के सेक्शन में ही उस रील को फुल वॉच कर पाएगा। तो अब बात करते हैं मुद्दे की कि हमें अब अपनी रील्स वीडियो को विद म्यूजिक के साथ कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों आपको सबसे सिंपल तरीका बता देता हूं। तो दोस्तों, आप जैसी कोई रील्स वीडियो आपको पसंद आ जाती है और आप उस रील्स वीडियो को फुल साइज़ में या फिर फुल HD में विद म्यूजिक के साथ डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, आप जैसी कोई रील्स वीडियो को सिलेक्ट करेंगे, जस्ट आपको राइट साइड में यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि लाइक्स का हो गया, कमेंट का हो गया, शेयर का हो गया, और सबसे एंड में दोस्तों आपको 3 डॉट का ऑप्शन मिलेगा। इस 3 डॉट के ऑप्शन पे कर देना है क्लिक। जैसे 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर शेयर टू का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली शेयर टू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। शेयर टू के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको उस रील का लिंक कॉपी कर लेना है। इतना करने के बाद जैसे आप उस रील का लिंक कॉपी करेंगे उसके बाद आपको अपना इंस्टाग्राम कर देना है बिल्कुल क्लोज। उसके बाद आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हो, क्रोम ब्राउज़र, गूगल ब्राउज़र, जो भी ओपेरा मिनी, वो आपको सिंपली ओपन कर लेना है और उसमें आपको सिर्फ इंस्टाग्राम रील डाउनलोड लिख के सिर्फ यही सर्च करना है। बस आप जैसे इंस्टाग्राम रील्स डाउनलोड करके सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको जो फर्स्ट में जो साइट दिखाई जाएगी, सिंपली उसको कर लेना है ओपन। और आप जैसे उस साइट को ओपन करेंगे दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर आपको वो लिंक जो आपने उस रील का कॉपी किया था वो यहाँ पर सिंपली पेस्ट कर दीजिए और उसके बाद इस डाउनलोड के बटन पे कर दीजिए, उसको डाउनलोड के बटन पे कर दीजिए क्लिक। तो यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग होगा और वो रील्स वीडियो यहाँ पर शो हो जाएगी। तो यहाँ पर चलिए हम 1-2 सेकंड का वेट कर लेंगे, तो उसके बाद वो रील्स वीडियो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और जैसे वो रील्स वीडियो यहाँ पर शो हो जाएगी, जस्ट आपको नीचे फिर से एक डाउनलोड का बटन देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर वो रील्स वीडियो जिसका लिंक हमने अभी कॉपी किया था वो यहाँ पर शो हो चुकी है। साथ ही उस जिसने ये रील्स वीडियो मतलब इंस्टाग्राम पर शेयर की है वह उसकी इंस्टाग्राम ID भी यहाँ पर शो हो रही है, और जस्ट उसके नीचे उस रील्स वीडियो के व्यूज़ भी शो हो रहे हैं, और जस्ट उसके नीचे यहाँ पर डाउनलोड का भी बटन शो हो रहा है। तो सिंपल क्या करना है,
इस डाउनलोड के बटन पे कर देना है क्लिक। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऊपर की साइड में आप देख सकते हैं कि ये रील्स वीडियो हमारी डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुकी है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करके आपको दिखा भी देते हैं। तो यहाँ पर वो रील्स वीडियो जो अभी अभी हमने डाउनलोड की है वो यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुकी है। जैसे ही दोस्तों ये 100% हो जाएगी, मैं आपको ये रील्स वीडियो प्ले करके भी दिखाऊंगा कि इस रील्स वीडियो में आपको विद म्यूजिक के साथ ही डाउनलोड हुई है या नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों वो हमारी इंस्टाग्राम रील्स बस डाउनलोड हो ही गई है। तो चलिए अब हम इसको प्ले करते हैं। तो यहाँ पर हमने ये रील्स वीडियो आपके सामने इसका लिंक को कॉपी किया था और हम इसको प्ले करते हैं। मेरी लाइफ मेरा इंतजार कर रही है। तो दोस्तों अब आपको सिर्फ यही एक तरीका अपनाना है। आप जो भी इंस्टाग्राम रील्स को विद म्यूजिक के साथ डाउनलोड करना चाहते हैं तो, और अगर आप इंस्टाग्राम ऐप से ही रील्स को डाउनलोड करेंगे तो दोस्तों आप विदाउट म्यूजिक ही डाउनलोड कर पाएंगे, क्योंकि अब इंस्टाग्राम ने अपना न्यू अपडेट कर दिया है। अब आप म्यूजिक के साथ डाउनलोड कर ही नहीं पाएंगे। तो बस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, फिर भी आपके मन में कोई भी सुझाव हो, कोई भी विचार हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।